लग रहा है 100 किलो क्यों, लेकिन 50 की लग रही है। 100 किलो में 50 किलो के लग रहे हैं। घर वाले सिर पड़ जाएंगे हमारे, बोले 50 किलो वेट हमारा किधर गया। नहीं सर, मेरा ना 94 kg है, थोड़ा वेट का भी है प्रॉब्लम। हाँ, वेट का तो रहता ही हमेशा। काफ़ी अच्छा लग रहा है, बहुत हल्का फील हो रहा है और लग ही नहीं रहा कि कोई बीमारी है शरीर में, कोई जॉइंट्स पेन वगैरह कुछ भी नहीं है। अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है। अच्छा, घुटनों में कैसे आती है प्रॉब्लम, बैठने में? बैठने और उठने में। जरा वो भी ट्राई करके देख लो। 50% कम हो गई है। 50%। 50%।